भारत में एक मैजिकल प्लेस है जहाँ ताली बजाने के 1 सेकंड के अंदर आवाज पहुँच जाती है 1.5 किलोमीटर दूर। ये अनुभव आपको होता है हैदराबाद के गोलकुंडा फोर्ट में। इस फोर्ट का एंट्रेंस फतेह दरवाजे से। इसका टॉप मोस्ट स्पॉट बाला हिसार तक का डिस्टेंस है 1.5 किलोमीटर। ग्रेनाइट पत्थर और मिट्टी को मिक्स करके ये स्पेशल डायमंड पैटर्न बनाए गए थे जो साउंड को कॉम्प्रेस और एम्पलीफाई करती है। इसी टेक्नोलॉजी के मदद से साउंड में इनफ इको क्रिएट होता है जो ऊपर तक पहुंचती है। इसको बनाने का मेन रीजन था फोर्ट की सिक्योरिटी। 13th सेंचुरी में बनी ये फोर्ट एक इकोनॉमिक एपिसेंटर था जहां दूसरे व्यापार के साथ प्रेशियस डायमंड भी बनते थे। दुनिया का सबसे नायाब हीरा कोहिनूर का जन्म यहीं पे हुआ था। किले के कमांडर इन चीफ और दूसरे सिपाहियों के बीच खबर की लेन देन इसी साउंड इंजीनियरिंग के जरिए संभव होती थी। भारत के कोने कोने में बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज है और ठीक नीचे रूट सीकर के सब्सक्राइब बटन है। कीप सीकिंग दोस्तों।